हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो बात कर लेते हैं JOIT 939 की जो कट ऑफ है वो क्या रही है। एज पर जो सर्वे हैं अभी तक जो पता चला है उसमें जनरल की जो है 67 मिनिमम गई है कट ऑफ, और रही WS की 65, और SC अनरिजर्व्ड की जो गई हैं वो 65 गई है, ये भी या 64.5 के राउंड है। और बाकी ST की 63 के राउंड है, और OBC अनरिजर्व में 64 के राउंड गई है। तो बहुत हाई कट ऑफ गई है ओबियसली, क्योंकि पोस्ट भी कम थी। तो ये था एक शॉर्ट नोटिस आपके लिए रिगार्डिंग कट ऑफ JOIT 939। बाकी इसके रिज़ल्ट की जो PDF है वो मेरे दूसरे वीडियो में अपलोडेड है, आप वहाँ से अपना रिज़ल्ट भी चेक कर सकते हैं जिनका हो गया है। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड हैव अ नाइस डे। प्लीज़ डू सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।